नमस्कार दोस्तों मित्रों, आप सभी का हमारे YouTube चैनल आयुर्वेद जंगल में स्वागत है। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे जो भी भाई, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल घंटी को दबाना ना भूलें। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर देखिए कई चीज़ का पौधा दिखाई दे रहा है। यहाँ पर ये बरियार का पौधा है, ये बीजदाना का पौधा है। और मैं कटेली पर वीडियो बनाने जा रहा हूँ। इसका मैं परिचय बता दूँ। कटेली दो प्रकार की होती हैं, क्षुद्र यानी छोटी कटेली और बृहत यानी बड़ी कटेली। दोनों के परिचय गुणादि निम्नलिखित हैं। इसे कंटकारी क्षुद्र संस्कृत में बोलते हैं, छोटी कटेली भटकैया हिंदी में बोलते हैं, कंटकारी बांग्ला में बोलते हैं, मुईरिंगणी मराठी में बोलते हैं, भोईरिंगणी गुजराती में बोलते हैं, कंदन कंटरी तमिल में बोलते हैं, कूदा तेलुगु में बोलते हैं, बांद जानबरी अरबी में बोलते हैं तथा इसका लैटिन नाम है सेलेनम जैम्थोकार्पम। इसका पौधा ज़मीन पर कुछ इस तरह से फैला हुआ होता है, कांटों से भरा होता है। देखिए इसमें कांटा भी लगा हुआ है। पत्ते 3 से 7 इंच तक लंबे, 1 से 2 इंच तक चौड़े, किनारे काफ़ी कटे तथा पत्र के नीचे का भाग तेज कटे कांटों से युक्त होता है। फूल नीले रंग के तथा फल छोटे गोल, कच्ची अवस्था में हरे तथा पकने पर पीले रंग की सफ़ेद शाखाओं सहित होते हैं। इस समय फल नहीं लगाया, अभी देखिए फूल आया है, अब फल इसमें लगाने वाला है। गोल कच्ची अवस्था में हरे, पकने पर पीले रंग की सफ़ेद शाखाओं सहित होते हैं। यह प्रायः समस्त भारत में होती हैं, विशेषतर रेतीली भूमि तथा बंगला, असम, पंजाब, दक्षिण भारत में मिलती है। देखिए कि यहाँ पर है, इसके दो प्रकार होते हैं। नील पुष्प कंटकारी, देखिए ये नीला पुष्प वाला है, और एक सफ़ेद फूल वाली होती है। बड़ी कटेली को बनभंटा भी बोलते हैं। तो देखिए ये अभी फल इसमें नहीं आया है। इसमें रासायनिक घटक है। छोटी कटेली में सेलेनियम नामक एल्कलाइड, पोटेशियम क्लोराइड, पोटेशियम नाइट्रेट, लोहा तथा कुछ सेंद्रीय अम्ल तथा फलों में सेलेनियम कार्पिन तत्व पाया जाता है। बड़ी कटेली में सेलेनिडिन नामक एल्कलाइड मिलती है। यह स्वाद में कड़वी, चरपरी, पचने पर कटु तथा हल्की रूखी, तीक्ष्ण और गर्म है। इसका मुख्य प्रभाव श्वास स्थान जैसे फेफड़ों पर कफ वफ जम जाता है उस पर ज़्यादा पड़ता है। पीड़ा शमक, सोथरत, कृमिनाशक, संज्ञा प्रबोधक, अग्निदीपक, रक्त शोधक, मूत्रजनक, गर्भाशय संकोचन तथा ज्वर के लिए दिया जाता है। श्वास रोग में कंटकारी के 1 तोला रस में थोड़ी हींग मिलाकर मधु के साथ देने पर 3 दिनों में श्वास ठीक हो जाता है। छोटे बच्चों को जो अगर ज़्यादा खांसते दूध मुंह से आ जाता है, जैसे उल्टी कर देते हैं, लाल हो जाता है, चेहरा लाल हो जाता है, तो कटेली के फूल को केसर में पीसकर शहद के साथ दें। फूल को जलाकर मधु मिलाकर देने से शीघ्र लाभ होता है। पथरी में दोनों कटेलियों को पीसकर उनका रस मीठे दही के साथ सप्ताह भर सेवन करने से पथरी निकल जाती है तथा मूत्र साफ आने लगता है। इंद्रलुप्त, जैसे सिर पर बाल के अंदर जो फुंसियाँ होती हैं, उसमें कंटकारी को
के रस को शहद में मिलाकर लगाएं। तो दोस्तों इसका यही परिचय और गुण है। धन्यवाद।